So, before going into the hello, I'm audible now. Yes, sir. So, before going into the client server two-tier architecture, basically, I want to give you an overview of three-tier architecture. Okay, I think my screen is visible to all of you. Yes, sir. So, so actually under this three-tier architecture, the whole system is divided into three interrelated but independent modules. First, external level, then we have conceptual level, then we have physical level. ठीक है, दिखाई दे रहा है सबको? तो external level, conceptual level, and physical level. I have already explained this thing, this part in my DBMS lecture before, but this is also a part of your DBMS syllabus. So, क्या थोड़ा बहुत याद है इस चीज के बारे में, जो external level क्या था, conceptual level क्या था, ठीक है, तो physical level क्या था? This overall whole things actually, they are our actually database. Okay, so being managed by our DBMS. So basically the first one is external level, the second is conceptual level, and third is the, or lowest level is the physical level. So koi mujhe bata sakte hain ki ye external level kya tha, conceptual level kya tha, or physical level kya tha? You don't need to worry about, I will again explain, but first I want to know from you whether you guys can recall this or not. एक एक करके बता सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, टाइम लो, बताओ कुछ. यस सर. सो इन एक्सटर्नल लेवल, सो द लेवल स्पेसिफाई अ व्यू ऑफ द डाटा इन टर्म ऑफ कॉन्सेप्चुअल लेवल टेबल. ईच एक्सटर्नल लेवल व्यू इज यूज्ड टू फर्निश द नीड्स ऑफ पर्टिकुलर कैटेगरी ऑफ यूजर्स. सो डिफरेंट व्यूज कैन बी जनरेटेड फॉर डिफरेंट यूजर्स. Very good, absolutely correct answer. And what about the conceptual level? So in conceptual level, data represented in the form of various database table. This table will be visible to the user, but they were unaware about their storage locations. Okay, then what is physical in conceptual level? Yes, sir. So in physical level, the information about the location of database objects in data store is kept. Various user unaware of the locations of these objects. Okay, ठीक है. तो overall जो राजेश ने बताया external level, conceptual level, physical level के बारे में, ठीक है, सही आंसर. और कोई बताना चाहेंगे इसमें? Anybody else? Please try first, then I will explain. Anyone else? If you can, you please try. कोई और बताना चाहते हैं तो बता सकते हो आप लोग. और यदि कोई भाई को विषय कुआ प्लीज ट्राई करा. आई थिंक नो वन. ओके, नो प्रॉब्लम. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. Okay, this is a very important question, either from competitive examination point of view. Competitive examination में इससे लेके इससे जुड़ा हुआ कोई एक तो question पूछते ही हैं maximum times, चाहे वो gate हो examination. Kindly mute yourself. ठीक है, तो मैंने जो star लगाया है, this means what? This question is important. Please mute yourself. Who is this? Gautam. Okay. So मैंने क्या कहा कि ये important है, ये याद gate में भी बहुत बार पूछा जा चुका है ये question. और क्या question पूछते हैं कि
फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे एक्सटर्नल लेवल है, ये किसके साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है, क्या है एक्सटर्नल लेवल में, और एक्सटर्नल लेवल की जैसे कि क्वेश्चन दे दिया व्यू, व्यू इज एसोसिएटेड टू व्हिच लेवल, ठीक है, मैंने क्या कहा व्यू, ठीक है, तो आपको एक क्वेश्चन दे दिया व्यू इज एसोसिएटेड टू व्हिच लेवल, तो आंसर क्या होगा, दिस इज एसोसिएटेड एक्सटर्नल लेवल, एक्सटर्नल लेवल। इसी तरह बोल देंगे ईआर डायग्राम, ठीक है, वो पूछ देंगे कि ईआर डायग्राम इज एसोसिएटेड टू व्हिच लेवल, तो दिस इज अ काइंड ऑफ फिजिकल, ओके, देन फिजिकल लेवल में क्या होता है एक्चुअली ये डाटा, लेट्स प्लीज डिस्कस दिस फ्रॉम वन बाय वन, ओके, मैं फिर से डिस्कस कर रहा हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव सीन डिफरेंट लेवल्स, सो वी नीड टू डिस्कस देम। One by one. So, ठीक है, तो आई एम कमिंग टू द फर्स्ट फिजिकल लेवल, ओके, व्हाट इज फिजिकल लेवल, एट फिजिकल लेवल द इंफॉर्मेशन अबाउट द लोकेशन ऑफ द डेटाबेस ऑब्जेक्ट इन द डेटा स्टोर इज कैप्ड। सो जब भी क्वेश्चन आएंगे कि इफ वी वांट टू नो the location of the database object, जो भी आपने टेबल बनाया, जो भी कुछ भी आपने बनाया, ठीक है, टेबल तो एक लॉजिकल एंटिटी है, टेबल इज ए काइंड ऑफ लॉजिकल एंटिटी है, बट एक्चुअली वेयर डाटा इज स्टोर, सो आंसर होगा फिजिकल लेवल, कहाँ पे डाटा स्टोर हो रहा है, ये इंफॉर्मेशन आपको कौन से लेवल में मिलेगा, फिजिकल लेवल, वेयर एग्जैक्टली डाटा इज बींग स्टोर, दैट इंफॉर्मेशन यू विल गेट इट फ्रॉम फिजिकल लेवल। Okay, so various users of the DBMS are unaware about the location of this object. Okay, suppose Rajesh is one user, Amlan is one user, Gautam is another user. Okay, but they are really not aware of the fact that where their objects are being kept. And this is done for the physical level. Is this clear? Okay? Yes, sir. Okay. So, next I'm coming to the conceptual level, ठीक है, तो conceptual level क्या है, at conceptual level data is represented in the form of various database tables, जब भी database tables की बात आएगी तो आप बोल पाओगे कि ये किस level का काम है, किस level में हम ये deal करते हैं, we are actually dealing with the conceptual level, whenever we are talking about our table, suppose we have one student table, one suppose faculty table, or one course table. So these things, this information, we can retrieve from which level? Conceptual level. A Q naam mila ye conceptual, because you know these tables are only logical entity. They don't exist physically, they are logical entity. Tables are, you should note it down, logical entity. Tables actually physically does not exist. They exist logically, ठीक है, तो ये सारे चीज about all this information we will retrieve it from conceptual level, ठीक है, is this clear? Yes sir. Okay, then moving to the next level, yes, that is external level, okay, and this is the level where we user actually deal with, okay, this specifies a view of that data in terms of conceptual tables, okay, and its external level view is used to furnish the needs of a particular category of users. Say faculty of a university is interested in looking course details of the students, students are interested in the looking all details related to academics, accounts, courses, hostel details. So iska matlab kya hai, aap suppose student ho aur aap is university ka कोर्स इंफॉर्मेशन जानना चाहते हो, ठीक है, मैं फैकल्टी हूँ, मैं इस यूनिवर्सिटी का बाकी फैकल्टी का डिटेल्स जानना चाहता हूँ, और मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या क्या स्पेशलाइजेशन है, तो सभी का जो व्यू पॉइंट है अलग अलग होगा, सो अकॉर्डिंगली व्यू इज व्हाट ए काइंड ऑफ टेबल व्हिच यू कैन नॉट मॉडिफाई, ये टेबल है, इफ टेबल्स एग्जिस्ट देन ओनली व्हाट वी हैव व्यू, अगर टेबल ही नहीं रहेगा तो क्या हमें व्यू मिलेगा, इफ वी डोंट हैव अ टेबल लाइक फैकल्टी कैन वी गेट अ व्यू आउट ऑफ इट, दिस रिस्पॉन्स नो सर,
No, of course no. Okay, only we will get view only when we already have the tables. Okay, so we can generate as many as views we want as per the different conditions are concerned. Views only for with a viewing purpose, you cannot modify them. And views are related to which level? External level. Okay, so tino level, physical level, conceptual level, and external level. Are all these levels clear to you? One by one, please. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. तीन जन से रेस्पॉन्स मिल गया मुझे और कितने लोग हो राजेश मुझे छोड़ के ना कितने जन हो 21 सर 21 हां मैंने खुद को काउंट नहीं किया ठीक है ना यस यस बाद में और तीन जन से मिल गया रेस्पॉन्स बाकी लोग क्या हुआ खाना खा के सो गए क्या वैसे तो मैंने भी सुबह से 9:30 से वाह क्या आवाज निकला ठीक है नेटवर्क के कारण ओके बाकी लोग रेस्पॉन्स दो फ्रॉम 9:30 ऑनवर्ड्स आई एम टेकिंग द लेक्चर्स कंटीन्यूअसली एंड अभी कितने बज गए 2 बज गए 2:30 बजने वाले सर चैट बॉक्स में सो मैसेज आया चैट बॉक्स का अभी नहीं खोलते हैं वो तुम ही खोलना राजेश मैं तुमको दे दिया हूं बाकी जो स्पीक करेंगे तो नहीं सर मंजीत ने वो सर मैसेज किया है कि समझ में नहीं आया सर से ओके मंजीत हाल के नाम बुझा हाल यस सर हाल के नाम बुझा मंजीत ठीक है सर मंजीत तुम एक बार कुंतु बुझा ना आपको एक बार कुआ तुम्हें प्लीज मंजीत रिस्पांस अंडर व्हिच पोर्शन यू आर फेसिंग सम प्रॉब्लम्स देन आई विल एक्सप्लेन फ्रॉम देयर কত বুঝি পোৱা নাই সেইটো কোৱা তুমি মই ৰিপিট কৰিম আই এম ৱেইটিং ফৰ ইয়ৰ ৰেছপঞ্চ স্যার মনজিত কনসেপচুৱেল বল ৰা কনসেপচুৱেল পাৰ্ট স্যার মনজিত ইজ সেইং ওকে ভেৰি গুড সো দিছ পাৰ্ট হেজ সাম প্ৰবলেম ৱেইট So, Manav Borgohain, raise hand. Okay, Manav, please ask. Are you No, sir. Sir, I was checking the chat box. Type it in the chat box. Okay. Unmute. Okay. So, conceptual level, what actually we are dealing with? This is the question from Manjit. Well, Manjit, what happened? See, in external level, you have seen that we are dealing with view. Right or wrong? We are dealing with view in external level. But I say that view exists only because of what? Table. Buji pai sir? टेबल आसे कारण है क्योंकि टेबल है इसीलिए हमारे पास क्या है व्यू है तो फिर टेबल कहाँ पे रहेगा टेबल एक प्रकार का कॉन्सेप्चुअलाइजेशन है क्योंकि टेबल रियली डज नॉट एग्जिस्ट इट एग्जिस्ट वर्चुअली ओके इट टेक्स सम मेमोरी पोर्शन बट इट इज द डिजाइन दैट वी आर लॉजिकली प्रेजेंटिंग सो ये जो टेबल है ये आपका कॉन्सेप्चुअल लेवल में है ठीक है और ये हमने खुद डिजाइन किया है ठीक है मेमोरी एलोकेट किया गया है बट ये जो आइडेंटिटी है दैट इज एक्चुअली वर्चुअल सो एट कॉन्सेप्ट क्योंकि नाम हमने दिया है कॉन्सेप्चुअल लेवल इसका मतलब क्या है वी आर एक्चुअली कॉन्सेप्चुअलाइजिंग द थिंग्स राइट सो एट कॉन्सेप्चुअल लेवल एक्चुअली व्हाट वी हैव डन द पोर्शन ऑफ कॉन्सेप्चुअलाइजेशन फॉर द प्रेजेंटिंग डिफरेंट टेबल्स So whenever the tables are concerned, जैसे कि मैंने example दिया था, क्या example दिया था? Student table, course table, ये सारे tables के बारे में जब भी हम बात करेंगे, actually हम किस level में हैं? Conceptual level में हैं. Okay, we are exactly at conceptual level. ठीक है? चलो, so data is represented in the form of various database table in conceptual level.
question, if asked in the competitive examination, then what will be the question? They will just ask you that at which level we deal with database table. Then answer will be what? Conceptual level. Conceptual table. तो क्या अभी समझ में आ गया मंजीत को? मंजीत जी वाला प्लीज रेस्पॉन्स. Yes, sir, he says. Okay. ठीक है. But next question अभी दिमाग में आते हैं हमारा कि इतने सारे levels क्यों? Why these different levels? Right? कोई बता सकते हैं कि क्यों हो सकते हैं इतने सारे क्यों levels हैं? Why not we are dealing with single level? Why three different levels? Please try. Please try. क्योंकि ये तो सर डाटाबेस तो अलग जगह पे रहते हैं हम लोग और यूज करते हैं कहीं अलग जगह पे ना सर. तो फिजिकली स्टोर्ड होता है अलग जगह पे और कंसेप्चुअली हम लोग को शो कराता है और वही सर व्यूइंग करते हैं हम लोग सर. वेरी गुड. ठीक है, राजेश ने सही बोला. आप मुझे बाकी लोगों से भी रेस्पॉन्स चाहिए. बताओ आप लोग. यस सर. बताओ कि आप लोगों के मुताबिक क्या है, मतलब क्यों इतने सारे लेवल्स हैं? कम ऑन गाइस, प्लीज ट्राई. यार आमी डिस्कस কইবলে আইছো, একো মই কো এটা ফর্মালিটি কৰা নাই. তোমালোকে নিজৰ ৰেসপন্স দিব পাৰা. ওয়ান বাই ওয়ান ইউ ক্যান রেজ ইয়োর হ্যান্ড, ইউ ক্যান আনমিউট ইয়োরসেলফ এন্ড ইউ গিভ ইয়োর রেসপন্স. My question is that why these three different levels? Why not only single level? ठीक है, एक्सेस स्टार्ट कर. गौतम है आज क्लास में? यस सर. हाँ गौतम, आपके मुताबिक बताओ क्या है. Well, then I think I have to give the answer. All right? Because yes, sir. Answer is we need to implement one fact. We need to implement one fact for these different levels, and that is our data independence. ठीक है, इसका सरल सा आंसर ये है कि डाटा इंडिपेंडेंस हम इंप्लीमेंट करना चाहते हैं डाटाबेस में डीबीएमएस के जरिए, और इसी के कारण हम यहाँ पे थ्री डिफरेंट लेवल्स के साथ जुड़े हुए हैं. नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन कम्स टू आवर माइंड दैट व्हाट इज दिस डाटा इंडिपेंडेंस. राइट, डाटा इंडिपेंडेंस क्या है? डाटा इंडिपेंडेंस मीन्स चेंज ऑफ डाटा एट वन लेवल शुड नॉट अफेक्ट अनदर लेवल. ओके, एक लेवल में आप डेटा को चेंज किए हो, इसका क्या है अफेक्ट नेक्स्ट लेवल में आना नहीं चाहिए. गॉट इट? सो दिस मीन्स दैट सपोज यू आर डूइंग समथिंग इन एक्सटर्नल लेवल, दिस शुड नॉट अफेक्ट इन द कॉन्सेप्चुअल लेवल. एंड इफ यू आर डूइंग समथिंग इन द फिजिकल कॉन्सेप्चुअल लेवल, दिस शुड नॉट अफेक्ट द फिजिकल लेवल. या तो एक और एक एग्जाम्पल दो. फिजिकल लेवल, suppose we have two servers S1 and S2. Okay, but what happens? This S1 is not working. Okay, no, so we are shifting those things to S3. Okay, then this should not also means have adverse effect on our database. Main phir se samjhata hu ke suppose maine example diya, kya diya, aapke paas जो डेटा है, ठीक है, फिजिकल लेवल में आप दो सर्वर मेंटेन कर रहे थे S1 और S2. ठीक है, तो S1 S2 में जब आप सेव कर रहे थे तो आपका S1 जो है भी काम नहीं करने लगी, तो आपने क्या किया, S3 में आ गए. ठीक है, तो इसके कारण ऐसा नहीं होना चाहिए कि कॉन्सेप्चुअल लेवल में जो टेबल्स आपने बनाया था वो काम नहीं करने लगे. गॉट माय पॉइंट? दिस शुड नॉट अफेक्ट इन दैट वे दैट द टेबल्स दैट यू हैव क्रिएटेड that are not no longer working. Okay, those views, they cannot be presented. This should not be the case. Okay,
So that's the whole thing is known as data independence. एक से जो जो जितने भी हैं यहाँ पे सब independently work कर रहे हैं, एक का effect दूसरे पे नहीं आएगी. आप मुझे समझाओ, बताओ कि ये सारी चीज समझ में आ गया आपको? Yes sir. Yes sir. Okay. So next, I'm coming to the fact that physical data independence. So physical data independence means any change in the physical location of tables and indexes should not affect the conceptual level or external view of data. अभी अभी जो मैंने समझाया था, the example that I have cited, that one server S1 is no longer working, those things is being shifted to S3. ठीक है, तो इसके कारण आपका टेबल्स जो बना था उसमें इफेक्ट नहीं होना चाहिए. ऐसा नहीं हो कि टेबल T1 और नहीं रहा, टेबल 2 टेबल 3 है. ठीक है, तो इसमें कोई इफेक्ट नहीं आएगा. बोलने का मतलब यह है कि आप फिजिकल लेवल में जो भी चेंज कर रहे हो, इसका जो एडवर्स इफेक्ट है नेक्स्ट जो अपर लेवल में है वो उसमें नहीं आएगा. ठीक है, आगे समझ में आप लोगों को? So any change in the physical location of tables and indexes should not affect the conceptual level or external view of data. Right? So is this clear to all of you? Yes, sir. Okay. Sir, once more. Yes. Okay. एक बार फिर से समझा रहा हूँ. Simple. ठीक है. In simple words, what happened? फिजिकल लोकेशन ऑफ टेबल्स और इंडेक्सेस, इसका हमने चेंज किया कुछ. जैसे मैंने क्या एग्जांपल दिया था, दो सर्वर में मेंटेन कर रहा हूँ, S1 और S2. ठीक है, S1 जो है काम नहीं करने लगा, तो क्या करूँगा, उसके डेटा को मैं कोई एक डिफरेंट से S3 में ले आया. बट आपने कॉन्सेप्चुअल लेवल में क्या बनाया था, वो टेबल्स बनाया था. जैसे कि से टू दो टेबल बनाया था. अब जब मैंने चेंज किया S3 में, S1 से S3 में सारे डाटा को ले आया, इससे ये जो कॉन्सेप्चुअल लेवल का टेबल्स हैं T1 और T2, इसमें कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं आना चाहिए, बुरा इफेक्ट नहीं आना चाहिए. इसका मतलब ये है कि T1 एंड T2 विल बी सेम एज दैट वी हैव क्रिएटेड बिफोर. तो ये जो इंडिपेंडेंस है, जो फिजिकल लेवल में आप जो भी हो रहा है इसका इफेक्ट कॉन्सेप्चुअल लेवल में नहीं आ रहा है, इसी को कहा जाता है आपका फिजिकल डाटा इंडिपेंडेंस. मैं फिर से समझाता हूँ. तो मान लो कि S1 और S2 दूटा डाटा बेस सर्वर मेंटेन करिसिला, S1 टू दिया हल, S1 और डाटा खि S3 ले আনিলা. এতিয়া S3 লে অনার কারণে এনেকুৱা হ'ব নালাগিব যে যিখন টেবুল বনাইছিলা T1 আৰু T2 সেই দুখনে আৰু কাম কৰা নাই, ৰাইট? সো সেই বস্তুটো যিটোৰ জৰিয়তে আমি ইয়াত হোৱা কিবা এফেক্টখিনি কনচেপচুৱেল লেভেলত নাহে, সেইটোকে আমি কওঁ কি, ফিজিকেল ডাটা ইণ্ডিপেণ্ডেন্স. নাও ইউ টেল মি, ইজ দিছ ক্লিয়াৰ নাও? Yes sir. Yes sir. ঠিক আছে, সবক সমজ মে আ গয়া, আই থিংক. নাও আই এম মুভিং টু দা নেক্সট ওয়ান, দ্যাট ইজ কনচেপচুৱেল ডাটা ইণ্ডিপেণ্ডেন্স. ठीक है, तो डाटा एट द कॉन्सेप्चुअल लेवल व्हाट हैपेंस, सीमा कॉन्सेप्चुअल लेवल में तो आप लोग जानते हो क्या, किसके बारे में हम बात कर रहा हूँ, टेबल्स के बारे में बात कर रहा हूँ. ठीक है, सो डाटा एट द कॉन्सेप्चुअल लेवल स्कीमा एंड एक्सटर्नल स्कीमा मस्ट बी इंडिपेंडेंट. दिस मीन्स दैट चेंज इन द कॉन्सेप्चुअल स्कीमा शुड नॉट अफेक्ट द एक्सटर्नल स्कीमा. जो भी मैं बोल से पुट करता हूँ इसका मतलब ये होता है कि ये इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए. ठीक है, तो एटलीस्ट वो दो लाइन आप नोट डाउन किया करो. इस क्लास के बाद जो आपको रिकॉर्डेड लेक्चर मिलता है उसको पोस्ट करके आप एटलीस्ट ये दो तीन लाइन लिख के रखा करो. ठीक है, अब मैं समझाता हूँ इसका मतलब क्या है. सपोज यू हैव एडेड, से वी हैव ए स्टूडेंट टेबल. ठीक है, स्टूडेंट नाम से एक टेबल है मेरे पास. स्टूडेंट में स्टूडेंट आईडी है, एंड स्टूडेंट नेम है. ठीक है,
Now I have added one more attribute, that is email. मैंने और एक attribute जोड़ दिया email. ठीक है, अब मेरे पास student ID है, student ID है, student name है, email है. इसका मतलब ये है कि जो पहले जो टेबल था वो स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट नेम था, अभी ईमेल भी एक नया एट्रीब्यूट हो गया. इससे ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपका जो भी पहले व्यूज था, व्यू आपने क्रिएट किया था, वो प्रेजेंट नहीं होने लगे, वो काम नहीं करने लगे. ऐसा नहीं होना चाहिए. ठीक है, वो तब भी काम किया था और आप भी काम करेंगे. आफ्टर एडिंग द एट्रीब्यूट ऑल्सो, आफ्टर एडिंग दिस ईमेल एट्रीब्यूट ऑल्सो, दैट व्यू वी वन दैट इज क्रिएटेड ऑन स्टूडेंट विल स्टिल be walking. That is known as conceptual data independence. आप टेबल में जो भी आप एडिटिंग कर रहे हो, जो भी आप अपडेट कर रहे हो, कर सकते हो. इससे कोई भी एडवर्स इफेक्ट व्यू में नहीं आएगा. ओके, जिकुनो एडिशन आप तुम्हारे करा, जिकुनो एडिट करा, तार एडवर्स इफेक्ट व्यूत नाहे. So that is known as conceptual data independence. Now you tell me, is this clear? Yes, sir. So that's all. I think this physical data independence, conceptual data independence, they are clear to you. Then the main important fact that today I have discussed is the three-tier architecture of database management system: external level, conceptual level, and physical level. This whole part, you have got it, right? Yes or no? Yes, sir. Now, one simple homework for you. Not just homework, you will go through it. That about the client server architecture. Because in the next class, I'll go to this point. Okay. So in client server architecture, there is two-tier and three-tier architecture. Huh? Yes, yes. Two-tier and three-tier architecture. And we have N-tier also. But forget this part. Yes, sir. This two parts. Go through it. Okay, sir. Now you can give your attendance for the set box. And that is already given, sir. Okay. So already all are waiting to play. Yes. ठीक है, कोई बात नहीं. अभी जाके ये रिकॉर्डेड मिल जाएगा, बाद में पढ़ लेना एक बार. अभी यस सर. ठीक है, तो फिर आज के लिए है ना. यस सर. थैंक यू. थैंक यू. हैव अ ग्रेट डे. बाय बाय. थैंक यू सर.